हेलो दोस्तों, आज हम देखते हैं हाइट एंड डिस्टेंस मैथ में फॉर्मूला कॉन्सेप्ट। देखते हैं, यदि ये हमारा त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, यदि ये 60 डिग्री का दे रखा है, ये 30 डिग्री का दे रखा है, तो आपसे पूछेगा हाइट कितनी है। हाइट हमेशा 60 के सामने √3 होती है, 30 के सामने 1 होती है और ये 2 हो जाएगा। हमेशा यदि 30 डिग्री दे रखा हो, 60 डिग्री दे रखा हो और 90 डिग्री दे रखा हो, 1 हो जाएगा, √3 हो जाएगा, अरे 2 हो जाएगा, 2 हो जाएगा। ठीक बच्चों, इसी के आधार पे हम देखते दूसरा, ये फर्स्ट कॉन्सेप्ट, ये अगला देखते दूसरा कॉन्सेप्ट। यदि ये हमारा त्रिभुज है, यदि ये 30 डिग्री दे रखा है, ये 60 डिग्री दे रखा है, 30 के सामने 1 होता है, 60 के सामने √3 होता है और इसके सामने 90 के सामने 2 होता है। ये आपसे ये फॉर्मूला है। आपसे पूछ लेगा यदि विकर्ण आपको कर्ण आपको ये दिखाई देगा 10 है, 10 है तो 10 के सामने 10 × 5, तो आपसे हाइट पूछ लेगा 5 सेंटीमीटर। ठीक बच्चे, तीसरा एक देखते हैं, तीसरा कॉन्सेप्ट। ये त्रिभुज है, यदि आपसे बोल देगा ये 45 डिग्री है, ये 45 डिग्री है, तो ये आपसे पूछ लेगा इसके 45 के सामने 1, इसके सामने 1, ये √2। ठीक है बच्चे, ये √2 हो जाएगा। इसके बाद में अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं। इसके सामने ये त्रिभुज हो गया, यदि आपसे बोलेगा ये 30 डिग्री है, ये 60 डिग्री है, 60 के सामने √3 होता है, ये 30 डिग्री हो जाएगा, इसके सामने 1 हो जाएगा। यदि 30 के सामने √3 है तो ये टोटल 60 डिग्री हो जाएगा, तो ये √3 × √3, ये टोटल दूरी 3 हो जाएगी, ये दूरी 2 हो जाएगी। ठीक है, ये क्या कॉन्सेप्ट है। चौथा कॉन्सेप्ट होगा, चौथा कॉन्सेप्ट, पांचवा कॉन्सेप्ट देखते हैं मैथ में। यदि ये त्रिभुज है, ये त्रिभुज है, इसमें ये यहाँ तक किसकी दूरी बोली जाती है। यदि ये 60 डिग्री है, ये 30 डिग्री है, तो हाइट 1 सेंटीमीटर, इसकी ये 60 डिग्री हो जाएगी, ये √3 हो जाएगा। ठीक है, यदि 60 के सामने ये यदि ये 60 के सामने 1 है, तो ये √3 हो जाए, 3 हो जाएगी, तो इसके सामने ये 30 डिग्री हो जाएगा, 30 डिग्री हो जाएगा, या तो 1 के और ये रूट टोटल 1 हो जाएगी। ठीक है बच्चे, 1 हो जाएगा, 1 हो जाएगा, तो इसमें से 1 हो जाएंगे, √3 - 1, ये √3 - 1। छठा कॉन्सेप्ट देखते हैं, छठा कॉन्सेप्ट देखते हैं। यदि आपसे बोल देगा यदि आपसे बोल देगा ये 15 डिग्री है, ये 75 डिग्री है, तो आपसे पूछ लेगा डायरेक्ट कॉन्सेप्ट रखो, √3 + 1 75 के सामने और 15 डिग्री के सामने √3 - 1। ठीक है बच्चों, √3, तो आपको इसके सामने करण हो जाएगा 2√2। आपको ये कॉन्सेप्ट डायरेक्ट याद रखना है। इसके बाद हम देखते हैं
इसके बाद में देखो, यदि आपसे बोलेगा यदि ये 45 डिग्री है, ये 60 डिग्री है, यदि ये √3 है, ये 1 है, इसके 45 के सामने √3 है, तो ये टोटल √3 हो जाए, इसमें से 1 हटाएंगे तो √3 - 1 रहेगी। ठीक है। यदि आपसे बोलेगा ये आइटम डिस्टेंस में काम आएंगे पूरे सूत्र, आपसे कहेगी ये 15 डिग्री है, ये 30 डिग्री है, 30 के सामने 1 है, इसके सामने ये 60 डिग्री हो जाएगा, तो ये √3 हो जाएगा। यदि √3 है तो डायरेक्ट आप कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है, ये 2 हो जाएगा। ठीक है बच्चों। दोस्तों, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपको फॉर्मूला 5-5 मिनट में हर प्रश्नावली के शॉर्ट ट्रैक्स में हर सूत्र को मैं आपको करा देता हूँ। चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें ज़रूर। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।